ऐसा इतिहास में पहली बार हो रहा है कि जो फॉरेस्ट कार्बन को एब्जॉर्ब करने का काम करते थे वही फॉरेस्ट आज कार्बन को रिलीज कर रहे हैं। लेकिन कैसे पता है? अफ्रीका में कांगो बेसिन, जो अमेज़न फॉरेस्ट के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है, हर साल करोड़ों टन कार्बन को एब्जॉर्ब करता है और धरती को ठंडा रखने के साथ ही क्लाइमेट चेंज को भी कम करता है। लेकिन आजकल ये फॉरेस्ट ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि एक नई स्टडी से पता चलता है कि साल 2010 के बाद एग्रीकल्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और माइनिंग के लिए इतने ज्यादा पेड़ काटे गए हैं कि जिससे निकलने वाला कार्बन इस फॉरेस्ट के द्वारा एब्जॉर्ब किए जाने वाले कार्बन से बहुत ज्यादा हो गया है, जो कि पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकता है, स्पेशली इंडिया के लिए, क्योंकि ये इंडिया में बारिश के पैटर्न्स को बहुत ज्यादा इफेक्ट करेगा, जिससे ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ेगी, टेम्परेचर बढ़ेगा, गर्मी बढ़ेगी, बारिश या तो होगी ही नहीं और अगर होगी तो बहुत ज्यादा होगी। और ये सब हमारी गलतियों की वजह से हो भी रहा है।